Hello guys, welcome to Crowdholic and we are in block 4. So now I am in Bhubaneswar here for a biryani hunt. So hum log kya kar rahe hain ki abhi Bhubaneswar mein sabse best biryani kahan hai. So this place is suggested by a friend Mughal Ming that yahan pe jo bhi biryani milta hai is the best ever in Bhubaneswar. So aaiye aake dekhte hain ki yahan ka biryani kitna tasty hai, how they serve it. Riding on a horse, you can whip your horse. I've been in a valley, you ain't been up off that porch. Now can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. I got the horses in the back, horses in the back, horses in the back, horses in the back, horses in the back. चिल्ली पनीर और मिक्स वेज नूडल्स और महीने में दो बार आते हैं. मुझे यहाँ का चिल्ली पनीर बहुत टेस्ट बहुत अच्छा लगता है. शुरू से यहीं पे आती हूँ क्योंकि यहाँ का टेस्ट ही मुझे अच्छा लगता है. प्राइस डजंट मैटर्स टू मी, टेस्ट मैटर्स. I've been coming here for the past, I think, close to 8 months now. And the thing I like about this place is that it's a very cozy place. Not a very big, huge place, but a cozy place. So you have a good feeling, a feeling of kind of home kind of feeling. And the second thing about this place is that the food is hygienic, very well served. People are very much, you know, courteous over here. Is mad at black, got the boots black to match. Riding on a horse, you can whip your porch. I've been in a valley, you ain't been up all that porch. Biryani is the best. I love biryani. Biryani, the way they prepare it, it's something very different and from other places that I've been to. So I love the biryani over here. That's my favorite actually. And what I can say is that people should come. Horses in the back, horses in the back, horses in the back. दिन में इनके पास करीबन 20-25 के आसपास आ जाता है क्योंकि आप तो देख सकते हैं फास्ट फूड और दिन में तो बिरयानी का ऑर्डर ज़्यादा रहता है ना, तो इनके पास अच्छा ऑर्डर आ जाता है. बिरयानी का टेस्ट अच्छा रहता है.
Guys, we are here now and started. I have ordered biryani right now. So, अभी हम खुद खा के टेस्ट करके बताएंगे कि यहाँ का बिरयानी कितना अच्छा है. So, first I would like to show you something that कि ये कितना प्राइस का है. So here you can see that chicken dum biryani, the cost of chicken dum biryani is 160 per plate. आपको दिख रहा है या नहीं पता, आई विल मेंशन इट इन द वीडियो बिलो. तो अभी हम खा के बताएंगे कि हाउ इट रियली लुक्स लाइक, इट्स रियली लुकिंग ग्रेट. आप सब देख पा रहे हैं, आप यहाँ देख सकते हैं कि बिरयानी तो अभी मैं आपको खा के बताऊंगा कि दैट इज इट रियली नाइस ऑन. इट्स रियली गुड, उतना ही स्पाइसी नहीं है बाहर की तरह, और इसका जो फ्लेवर है, फ्लेवर इज क्वाइट गुड, मतलब ज़्यादा मसाला भी नहीं है. तो नॉर्मली आई विल सजेस्ट टू दैट टू बी हियर. So guys, meet him, the owner of this Mughal Ming, and I would like to thank him that वो इतना अच्छा service provide कर रहे हैं. The biryani is far greater than the others. So I would like to ask him कि आप इतना कुछ manage कर सकते हैं, because being an owner, he have to focus in the hygiene part, the quantity and quality, और सबसे बड़ा चीज़ ये सारा चीज़ एक nominal price में लाने के लिए. And this plate is only for 160. I think this is a great price for all the customers. तो हम आपको पूछना चाहेंगे कि आप इतना सब मैनेज कर सकते हैं. नहीं, एक्चुअली ये मुगल मिक्स रेस्टोरेंट तो खुलने में साढ़े तीन साल हो गया अभी. तो हम लोग इसमें एक चीज़ देखते हैं, कस्टमर को कैसे सर्विस अच्छा देंगे, टेस्टी फूड देंगे, फास्ट देंगे और हाइजीनिक देंगे. ये तीनों चीज़ हम लोग को देखेंगे. कस्टमर बजट फ्रेंडली भी होगा, ऐसे ऐसे नहीं कि हम लोग हाइजीनिक दे रहे हैं, मतलब 300 रुपये एक बिरयानी का, ऐसे नहीं, 150 रुपये 160 रुपये रखते हैं बिरयानी का, और अच्छा क्वालिटी देते हैं, हाइजीनिक फूड देते हैं. और जो मतलब जो स्टाफ जो कुक किए हैं, जो बिरयानी कुक किया, वो ओडिशा से हैं या बाहर कहीं का? नहीं, वो बिहार से बेसिकली है. ओके, बिहार से है. तो गाइस, जो कोई भी बिहार से है और एक मुस्लिम है, और एक चीज़ हम लोग मुस्लिम भाई को बारे में बोलना चाहता था, यहाँ पे चिकन हलाल होता है. तो विदाउट हलाल चिकन हम लोग नहीं करते हैं, क्योंकि मेरा सेफ लोग ही ऐसा है, विदाउट हलाल चिकन नहीं करेंगे. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि खाने पे कितना बारीकी से काम किया जाता है. और जो लोग बिहार से हैं, जो लोग बिहार से यहाँ पढ़ने के लिए आते हैं, आई वुड लाइक टू डेफिनेटली सजेस्ट यू कि उन लोग एक बार आइए, क्योंकि उनको खाना अपना घर जैसा ही लगेगा, एकदम अलग ही नहीं लगेगा. क्योंकि इधर जो भी कुक्स हैं ज़्यादातर बिहार से आए हुए हैं. तो इधर बहुत सारा कॉलेजेस है, बहुत सारा कॉलेज है. भुवनेश्वर इज सिटी ऑफ कॉलेज इंजीनियरिंग. तो कॉलेजेस में ज़्यादातर जो कि बिहार झारखंड से बिलोंग करते हैं, तो इवन मैं भी रहता हूँ, मेरा भी बहुत दोस्त हैं बिहार झारखंड से. उन लोग को खाने में कभी सेटिस्फाइड क्यों नहीं रहता है, क्योंकि बिहार का खाना और ओडिशा रीजन का खाना एकदम अलग है. तो मतलब ये जो मतलब आप उन लोग को क्या बोलना चाहेंगे? नहीं, उन लोगों को कुछ बोलना इतना कि उन लोगों का जैसे खाना चाहिए, बिहार में झारखंड में जैसे खाना होता है, तो यहाँ पे उन लोगों का टेस्ट के हिसाब से होता है. वो वाला खाना हम लोग को, उड़िया लोगों को बहुत पसंद आता है. बिल्कुल. तो एक डिफरेंट फूड है यहाँ पे, जो बिरयानी बनता है, जो खाना बनता है, तो एक डिफरेंट फूड है, डिफरेंट टेस्ट है. तो आप लोग एक बार विजिट करिए, ट्राई करिए खाना, इसके बाद मेरे को फीडबैक दीजिए. और आप सुने ही होंगे बिहार में लिट्टी चोखा बहुत फेमस है. लिट्टी चोखा तो मतलब आपका मेन्यू में तो वो है नहीं, तो आप कब अवेलेबल कराना चाहेंगे? बहुत जल्दी करेंगे, मेरा सेफ से आप में बात करता हूँ, जितना जल्दी होगा ये अवेलेबल हो जाएगा. तो आप तो हम गाइस, जो कोई बिहार से हैं, हम इधर बोले हैं कि वो लिट्टी चोखा अवेलेबल करा है बहुत जल्दी, बिकॉज लिट्टी चोखा का एकदम मार है. ठीक है, मार्केट में एकदम मार है. आपके बाद से मैं बहुत जल्दी अवेलेबल करूंगा. बिल्कुल बिल्कुल. सो गाइस, द लोकेशन ऑफ दिस रेस्टोरेंट आई विल गिव इन द डिस्क्रिप्शन बिलो, एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब आवर वीडियो, एंड फैला दो. थैंक यू.
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my